अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप किसी भी नॉर्मल वीडियो को 4K में और 8K में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, और साथ में कलर ग्रेडिंग भी सिखाऊंगा। तो इसके लिए तो एक लाइक करो ना। तो चलो मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं। साथ में सब्सक्राइब करना और बेल आइकन भूलना मत, ठीक है। तो चलो मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं। दिल के अरमासूम बह गए, दिल के अरमासूम बह गए। हम वफा करके भी तन्हा रह गए, दिल के अरमासूम बह गए। जिसने पूछा हमसे बिछड़े यार का, जिसने पूछा हमसे बिछड़े यार का, उसको सीने से लगा कर रो पड़े, उसको सीने से लगा कर रो पड़े। हम वफा करके भी तन्हा रह गए, दिल के अरमासूम बह गए।